दोस्तों, मैं हूं शहबाज और आप देख रहे हैं परफेक्ट बर्ड यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आप अपने बर्ड्स को कौन कौन से फूड देंगे तो आपके पास 100% ब्रीड हासिल होगी। ठीक है दोस्तों, तो मैं अपने टॉपिक की तरफ जाने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको हासिल हो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं इस वीडियो के लास्ट पे आपको अपने बर्ड्स की प्रोग्रेस भी दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो इंशाल्लाह चलते हैं हम अपने बगिया टॉपिक की तरफ। फ्रेंड्स, जो पालक है वो मैं तो अपने बर्ड्स को इस तरह से काट के देता हूँ और काटते वक्त इस तरह से अच्छी तरह ये भी पता चल जाता है कि इसमें कोई ख़राब पत्ता या गला सड़ा पत्ता तो नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपने पालक जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पे देनी है। अगर आप पत्ते डालते हैं तो पालक के 2 पत्ते आप डालेंगे, ठीक है। और अगर आपने काट के डालनी तो आप फिर इनकी जो ये प्याली टाइप होती है ये आप भर के डाल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो पालक जो है आप डेली बेस पे दिया करें परिंदों को, ये बहुत अच्छी है और इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसमें किसी किस्म का बर्ड्स को नुकसान नहीं होता। तो पालक आप कोशिश किया करें कि बर्ड्स को डेली दिया करें, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों, आपने अंडा ब्रेड जो है वो हफ्ते में 2 दफ़ा और 3 दिन के वक्फे से आपने अपने एक एक पेयर को थोड़ी थोड़ी मकदार में ये अंडा ब्रेड का फूड डालना है कि इतना डालें कि वो खा के ख़त्म कर लें। मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों, आपने इतनी मकदार में आपने अपने एक पेयर को अंडा ब्रेड का फूड देना है तो वो इसको खा के ख़त्म कर लें, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपने ये हफ्ते में 2 दफ़ा और 3 दिन के वक्फे से अपने बर्ड्स को देना है। इससे आपके बर्ड्स हेल्दी और सेहतमंद रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो इसके बाद आपने ये लाजमी ख्याल कर लेना कि इनके अंदर जो अंडे की मकदार है या ब्रेड की मकदार है वो मैं आपको बताता हूँ कि 4 ब्रेड के स्लाइस और उसके साथ एक बॉयल एग, ठीक है दोस्तों। तो 4 ब्रेड की स्लाइस और एक बॉयल एग, ठीक है दोस्तों। ये आपने मकदार रखनी है। अगर आपने ज़्यादा बनाना है फूड तो इस हिसाब से आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और अंडा ब्रेड का फूड तैयार करने का तरीका मेरे यूट्यूब चैनल पे वीडियो नंबर 6 जो कि मैंने इसी पे बनाई है, तो वो लाजमी देखें। उसमें आपको और भी चीज़ें इसके अंदर ऐड की हुई हैं तो उसका भी बताया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, इसको पाकिस्तान के अंदर तो इसको मेथी कहा जाता है, लेकिन बाकी मुल्कों में मुझे नहीं पता इसको क्या कहते हैं। ये भी एक सब्ज़ी है दोस्तों। इसके आपने सिर्फ ये 2 पत्ते जो हैं, ये 2 टहनियाँ समझ लें, ये इतनी मकदार में आपने अपने परिंदों को देना है रोज़ाना, ठीक है दोस्तों। इतनी मकदार में आप इसको दें अपने हर पेयर को। ये 2 शाखें हर पेयर को जो है ना लाजमी दिया करें रोज़ाना की बुनियाद पे, ठीक है दोस्तों। ये बहुत अच्छी होती है परिंदों के लिए और परिंदे बड़े शौक़ से इसे खाते हैं। और ये सब्ज़ी जो है ये सस्ती मिल जाती है और आम मिलती है, इतनी महंगी नहीं है। तो अपने परिंदों को ये लाजमी दिया करें, ठीक है दोस्तों। दोस्तों, जो पानी है ये ब्रीडिंग का एक अहम जुज़्व है। पानी जो है आप लोग क्या करते हैं कि एक दफ़ा डाल देते हैं और उसी में फिर अगले दिन दोबारा ऐड कर देते हैं। तो पानी जो है ना आप लोगों ने रोज़ाना उसका पानी तब्दील करना है, ठीक है फ्रेंड्स। और ताज़ा पानी दिया करें परिंदों को, इससे वो खुश रहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और पानी जो है वो ब्रीडिंग का अहम जुज़्व है। मैं फिर से एक दफ़ा कह रहा हूँ कि पानी को आप रोज़ाना चेंज करें, ठीक है फ्रेंड्स। और उनके जो बर्तन हैं वो आपने पानी वाला बर्तन तो ख़ास तौर पे आपने रोज़ाना की बुनियाद पे आपने पानी वाले बर्तन को साफ़ करना है, ठीक है। तो
दोस्तों आपने ये चावल और गंदम जो है ये आपने अच्छी तरह से बॉईल कर लेनी है। काले चने जो हैं वो आपने काले चने और गंदम को जो है आपने रात को भिगो देना है और सुबह आपने इसको अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। और दोस्तों ये आपने हफ्ते में 2 दफ़ा ज़रूर देना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जो इतनी मिकदार में आपने ये अपने एक पेड़ को आपने इतनी मिकदार में ये गंदम और काले चने देने हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये हफ्ते में आपने 2 दफ़ा लाजमी देने हैं, ठीक है दोस्तों। और बर्ड्स ये बहुत शौक से खाते हैं। तो दोस्तों चावल जो है आपने परिंदों को हफ्ते में 2 से 3 दफ़ा देने हैं और आपने उतने की ही डालने हैं कि जितने वो खा के ख़त्म कर लें। इस वीडियो में मैं आपको बार बार यही बताता हूँ कि जितने को वो खा के ख़त्म कर लें इस चीज़ का लाजमी ख्याल किया करें, क्योंकि हर वो चीज़ जिसको आप ज़रूरत से ज़्यादा देंगे वो परिंदों के लिए नुकसानदेह होती है, ठीक है दोस्तों। तो चावल जो हैं ये ब्रीडिंग के लिए बहुत ही अहम जज़ू है, तो इसलिए आप बॉयल चावल जो है ना वो अपने परिंदों को ज़रूर दिया करें। वो ये सॉफ्ट फूड में शामिल होता है और ये परिंदे जो हैं बड़ा शौक से खाते हैं इसे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो मेरी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको हासिल हो। शुक्रिया।